मुझे केबल के और नजदीक जाना होगा, मुझे प्लेन को मोड़ना होगा। रडर का इस्तेमाल करो और ध्यान से। समझ गया, वही करो। ओके, हम तैयार हैं सर। आपको एल्टीट्यूड और स्पीड स्थिर रखनी होगी। मैं दूरी पर नजर रखूंगा। तुम आगे जाओ, मैं आता हूँ। चलो, मैं पहुंच रहा हूँ। प्लीज मैम, कम ऑन, वो उसके बिना नहीं जाएगी। ये भारी है, मुझे मदद चाहिए। कोई इनकी मदद करो प्लीज। संभल कर। पीछे हटो, ध्यान से। तुम्हारी बारी, तैयार? चलो। आ जाइए, आराम से आइए। आइए, आराम से आइए। आइए, आइए, ऊपर आइए। मेरा हाथ पकड़िए। आइए, आइए, आराम से यहाँ बैठ जाइए। घबराइए बिल्कुल। बैठ जाइए, यहाँ बैठ जाइए आप। हाँ, आइए, हाथ दीजिए। ओके। कैप्टन फिट्जरल्ड, पहला बैच पहुंच गया। आपने कमाल कर दिया। सुनिए प्लीज, अगर किसी के पास एक्स्ट्रा गर्म कपड़े हैं तो हमें दे दें ताकि हम वो दूसरे यात्रियों को दे सकें। किसी की मदद हो सकती है, प्लीज। ये लीजिए। प्लीज, अगर आपके पास एक्स्ट्रा है तो दे दीजिए। थैंक यू। लीजिए। शुक्रिया। ये लीजिए। ये लीजिए। ये भी लीजिए। लीजिए, लीजिए। Yes. Yes. फ्यूल खत्म हो रहा है। हम नीचे जा रहे हैं। हमें और चाहिए। संभल कर। हमें और गर्म कपड़े चाहिए। शांत रहिएगा। किसी को कुछ नहीं होगा, सब ठीक होंगे। संभल लीजिए, आराम से, घबराइए मत। घबराइए मत। बहुत सारे लोग हैं, इन्हें जाने दो। उसको ढक लो, संभल कर।
घबराइए मत। आप हाथ हटाइए। इन्हें कुछ नहीं हुआ, ये बस डरे हुए हैं। बैठ जाइए, बैठ जाइए। आप ठीक हैं? मैं जिंदा तो हूं ना। बास्केट चला गया, वो चला गया। तुम यहाँ आ जाओ। तुम अपने बेटे के पास जाओ। दरअसल वो मेरा बेटा नहीं है, वो मेरे पड़ोसी का बेटा है। एक भूकंप में उसकी माँ की जान चली गई, पता नहीं उससे ये कैसे कहूँ। सुनो, ये फंस गया है। आराम से, आप यहाँ से नीचे हटिए। संभाल कर, पीछे हटिए। खींचो, जोर लगाओ। वो सीधे तूफान की दिशा में बढ़ रहे हैं। तुम्हारे आगे तूफान है लियो। कैप्टन, हम लोगों का आखिरी बैच भेज रहे हैं। तुम भी चली जाओ। मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी। मैंने कहा जाओ। जल्दी जाइए, प्लीज जाइए। विकी, संभल कर, कस कर पकड़ना। चलो सैंडर, तुम भी जाओ। जाओ, धक्का दो। पकड़े रहो, छोड़ना मत। सीट बेल्ट लगा लीजिए प्लीज। तुम ठीक हो? दो, अपना हाथ दो, दो। सब प्लेन को ऑटो पायलट में डालिए। बास्केट टूट गया। तो इस रस्सी से जाते हैं।
बातों से हम साथ जाएंगे। उनसे कहो जहाज नीचे उड़ाए। नीचे। कौन गिरा?